गाइस बाइक आप देख रहे हैं राहुल जी रेस्टोरेंट गाइडर। आज मैं फाइनली पहुंचा हूँ केदाई वाटरफॉल जो कि है बिलासपुर रोड में और जस्ट रोड के अंदर में है। बहुत ही ज़्यादा सुंदर वाटरफॉल है, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा पानी गिर रहा है। तो यहाँ का आपको मैं ड्रोन शॉट दिखा रहा हूँ और फाइनली मैं आया हूँ अकेले घूमने के लिए। देख सकते हैं बाइक कार यहाँ तक आ जाता है। तो आपको मैं यहाँ का दिखा रहा हूँ ड्रोन व्यू, तो वीडियो में बने रहे लास्ट तक। मेरा अपना गाड़ी